Hi everyone. Can you listen to me? This is Dr. Kafeel Khan, suspended lecturer, BRD Medical College, Gorakhpur. I am suspended for the past 30 months for the crime I didn't do. Anyway, we'll go to that detail later. I'm sorry I barge into this because I was in Mumbai and Abhini just called me. There is a program. We are talking about CA and RC and PR, why is needed and why is not needed. I'll start with my story. Prior to BRD oxygen tragedy, I was just a simple doctor spending time with my family. I never really realized in my life that there's so much hatred in the society. Who is Akhlaq? Who is Junaid? Why Gauri was shot? What is Una tragedy? Who is Modi ji and who is Yogi ji? I never realized that. That was just a doctor going to hospital, coming back and spending time with my family. But BRD oxygen tragedy, which killed 70 kids, 70 innocent life was gone that day, because government didn't pay the 70 lakh rupees, around 68 lakh rupees to the supplier. To save his health minister and all those people who are involved in that thing, they made me a scapegoat. I'll just show you a picture of that day, just to realize how grave the situation was. These are the lives who lost. These are the kids. They were born the same day or maybe one day or 2 days back. 70 kids died because government didn't pay 70 lakh rupees and just because of 10% commission. I was in prison for 9 months. They tried to kill my brother to keep my mouth shut, but I started speaking about the injustice done to those parents. And slowly I started roaming all over India. I realized that what we talk about the constitution, what is constitution? Constitution is our one document. It's a way of living everyday life. It's a part of our life. And if I say in one statement, one line, India currently lacks constitutional morality. People are dying. I roam all over India and ask people during 2019 election, ki aapko kya chahiye? Sabne yehi kaha ki do waqt ki roti mil jaye, izzat ki roti, apna ghar rehne ke liye ho, mera bachcha jab bimar ho jaye, to acche se hospital mein uska ilaaj ho jaye, padhne ke liye wo bhi IIT, AIMS, JNU jaye, aur jab padh likh le to naukri mil jaye. Roti, kapda, makan, health, education, employment. That's the basic issue we are asking for the past 75 years. And what will they talk? They talk about Samshan, Kabristan, Ali, Bajrang Bali, 370, Kashmir, Ram Mandir, all these issues. Why they talk about this? Because our adarniye Prime Minister Narendra Modi ji ne kaha ki डीमोनेटाइजेशन जो है जादू की छड़ी है सारा काला धन ले आऊंगा जीएसटी लाके 2020 में मैं सुपर पावर बना दूंगा इंडिया को किसी भी किसान को आत्महत्या करने नहीं दूंगा उनकी जो है इनकम ट्वाइस कर दूंगा यू नो इन महाराष्ट्र ओनली 2500 फार्मर्स कमिटेड सुसाइड इन 2019 बलात्कारियों को 72 घंटे में फांसी की सजा दिला दूंगा तो ये सब वादे थे जो उनको पूरे नहीं हो पाए दैट्स व्हाई दे प्लेइंग द गेम ऑफ सीए एंड आरसी एंड ऑल दोस थिंग्स बिकॉज़ दे आर फेल्ड इन एवरी एस्पेक्ट द बेसिक इश्यू ऑफ हेल्थ एजुकेशन एंड एम्प्लॉयमेंट इज इग्नोर्ड यू मस्ट हैव हर्ड रिसेंटली इन कोटा राजस्थान 105 किड्स डाइड I am roaming with this health for all proposal and I have met 13 chief minister of different states
starting from Hyderabad, Kochi, Chennai, Calcutta, Patna, Lucknow, Delhi, even Mumbai also. And I met Dr. Harshvardhan, our health minister. Because these data, Modiji didn't give these data. We got from United Nations, WHO, UNICEF, and those were very staggering data. When we talk about 105 kids died in Kota and there was so much uproar all over India, United Nations says 8,80,000 kids died in 2018. That means every hour 100 kids are dying. And United Nations says that we could have saved those kids just to give them vaccination and primary health care. 50% of our kids are malnourished. When I talk to you people or when I talk in Delhi, they said, no, everybody is healthy. Where is 50%? But if you go to the rural area, if mother has three kids, all three kids are malnourished. 5-year-old girl will be some 10 kgs only. They will be short, they're stunted. Nobody cares about that. India has become third largest country in HIV/AIDS. We don't know who are positive. India has become second largest country in diabetes. The $10 billion industry, you know, the health, this medical tourism industry has become $10 billion. And that is our budget, total budget, 60,000 crore for 130 crore people. 80% doctors are concentrated into the cities. 72% of people of India, 72% of villages, they don't have any health facility. If they have cardiac arrest, if they're going to deliver, they have to go 500, 400 kilometers to get a specialist doctor. India is spending 1% of GDP for the past 20 years, since 1999. Ab main isme Modi ko sirf blame nahi karunga, jo pichli sarkar ne thi wo bhi usne bhi health ko barbaad kiya. But what we are seeing that ab education aa jaiye, JNU ki fees ki mamla aap logon ne bahut suna hoga, you must have heard about that. But what they are doing to the premier institute, they are this opinion that only elite class should have those higher degrees. That's why they're doing systematically, they're destroying all the institution, all the vice chancellors, all the universities, proctors, and all those from RSS backgrounds. They have captured. You know, in NEET, the medical entrance test, if you score 20% of marks and you have 1 crore rupees, you will get an MBBS seat. You know, in interest, they have to fill A, B, C, D options are there, and just you have to fill one circle. So, if you have a little bit of mind, if you B, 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 then 20% comes. And if you are poor, even if you get 70%, you won't get a medical seat. That's what they had done to Dean. The National Medical Bill has come, according to 50% of seats of any medical college can be unko becha ja sakta hai, bidders aate hain. So ab aap soche us hospital se wo doctor jo niklega, ek to wo uski kya capacity, kya IQ rahega jo 20% pa raha hai, and then what he will do to the patient. Employment mein hum log sabse niche hain. Economy doob chuki hai, seriously doob chuki hai. Aap shayad to nahi pata hoga, par aap छोटे शहरों में जाइए, जो स्मॉल इंडस्ट्रीज, जो स्मॉल बिजनेसमैन हैं, वो सब बेचारे तबाह हैं. डीमोनेटाइजेशन वाज अ डिजास्टर. जीएसटी इज अ गुड पॉलिसी, एक्चुअली ऑल ओवर द वर्ल्ड दे यूजिंग जीएसटी, बट द पुटिंग इट इन अ डिफरेंट वे, इन अ रॉन्ग वे, टू गेट लॉट ऑफ मनी एंड गिविंग कॉर्पोरेट लॉट ऑफ रिलीफ, दैट्स व्हाट इट वाज बिकम अ डिजास्टर अगेन. So we have to think of why this CA and NPR and NRC has come. Everybody must be knowing about CA, yeah, and NPR and NRC.
ओनली थिंग इज दैट सीए को मैं अमित शाह जी की बात को एकदम मानता हूँ कि उन्होंने सही कहा कि जो है ये नागरिकता देने का कानून है, नागरिकता लेने का कानून नहीं है, एकदम सही कहा है. बट दिस ब्रेक्स आवर कॉन्स्टिट्यूशनल फंडामेंटल्स राइट्स. जो आप बात करते हो फ्रटर्निटी इक्वालिटी ह्यूमैनिटी की, जस्टिस स्वतंत्रता समानता भाईचारा इंसाफ, उस सब को तोड़ रहा है. आपको अगर इतनी ही रिलीजियस प्रोसिक्यूटेड माइनॉरिटी की फिक्र है तो जो आपके रिफ्यूजी वर्ल्ड लेवल पे जो भी लॉज हैं उसको लागू कर दो. आपने तमिलियन को छोड़ दिया, तमिलनाडु से जो आते हैं. आपने नेपाल के हिंदुओं को छोड़ दिया. बुद्धिस्ट को ले लिया है उस फाइव लिस्ट में, बट मोस्ट ऑफ द बुद्धिस्ट हुआर इन इंडिया दे फॉर फ्रॉम तिब्बत दे फ्रॉम बर्मा. यू लेफ्ट देम. वाई टू अफगानिस्तान? कौन पैदल चल के अफगानिस्तान से इंडिया में आएगा? सो अब आप नाउ द सेम हेल्थ होम मिनिस्टर हुआ सेइंग कि क्रोनोलॉजी समझो, क्रोनोलॉजी समझो, क्रोनोलॉजी समझो, वो आज कह रहे हैं कि सीए बात करो, एनआरसी पे बात क्यों करते हो? सो दीज स्मॉल पीपल आर सिटिंग हियर. आई एम रोमिंग ऑल ओवर इंडिया एंड वी आर टॉकिंग अबाउट सीएनआरसी एंड आई हैव सीन 5 लाख 10 लाख पीपल ऑन द रोड्स. हम लोगों ने जब जामिया और एएमयू से स्टार्ट किया था 10 और 11 को, तो हमें भी यकीन नहीं था कि ये आंदोलन इतना बड़ा बन जाएगा. अलीगढ़ में जब 12 को मेरी पहली मीटिंग थी बच्चों के साथ, तो योगी जी ने फिर मेरे पर मुकदमा कर दिया, कहा कि ये सरकार के खिलाफ बोलता है. आपको ये बता दूं कि बीआरडी ऑक्सीजन ट्रेजेडी के बाद मुझे जो है हाई कोर्ट से रिलीफ मिल गया था. हाई कोर्ट ने कहा कि ये ही इज़ नॉट अ मर्डरर. और फिर इनकी अपनी इंक्वायरी कमेटी की जो रिपोर्ट इस ईयर आई है, एंड दे हैव गिवन मी क्लीन चिट दैट दे सेड ही इज़ द जूनियर मोस्ट डॉक्टर एंड यस ही ब्रॉट 500 सिलेंडर दैट डे. तो उसके बाद उन्होंने कहा कि अब इसको कैसे सस्पेंड करें, तो इन्होंने ये बेसिस बना लिया कि ये सरकार के खिलाफ बोलता है. तो मैं कहता हूँ कि जो इस जुल्म के दौर में जमा खोलेगा कौन, अगर हम भी नहीं बोलेंगे तो बोलेगा कौन? सो यू पीपल आर सिटिंग हियर स्मॉल ग्रुप ऑफ पीपल, बट दे आर सेइंग, दे आर सेइंग द स्मॉल इवोल्यूशन लीड टू रेवोल्यूशन. सी इज नॉट सम, दिस इज द फर्स्ट मूवमेंट आफ्टर 1947 दैट देयर इज नो लीडर. कोई नेता नहीं है. कोई कहे कि ये इनकी वजह से इतनी भीड़ आती है, नहीं है. हम लोगों को यकीन नहीं था कि लोग घर से बाहर, आप शाहीन बाग चले जाइए, फीमेल्स माँ बूढ़ी औरतें बच्चों के साथ पिछले एक महीने से बैठी हुई हैं कलकत्ता. एंड यू हैव सीन हियर इन आज़ाद मैदान इन मुंबई, केरला, हैदराबाद, 10 लाख 1 मिलियन पीपल हैव कम डाउन टू स्ट्रीट बाई देम सेल्फ. सो पीपल हैव रियलाइज दिस वट दे आर टॉकिंग अबाउट. अब आपके प्रधानमंत्री कहते हैं झूठ है झूठ है झूठ है. मैंने कभी एनआरसी की बात ही नहीं की. कोई डिटेंशन सेंटर नहीं है. एनआरसी की बात प्रेसिडेंट ने अपने फर्स्ट स्पीच में की है. प्रेसिडेंट जो भाषण देते हैं, अभिभाषण जो देते हैं, वो कैबिनेट कमेटी अप्रूव करती है, उसको प्रेसिडेंट पढ़ता है. प्रेसिडेंट ने साफ कहा कि एनआरसी लाई जाएगी. आपके 2019 लोकसभा के चुनाव घोषणा पत्र में है, कि एनआरसी लाई जाएगी. आपके होम मिनिस्टर जब भी वेस्ट बंगाल जाते हैं तो डरा के आते हैं, देखो सिर्फ बंगाल में नहीं पूरे इंडिया में लाऊंगा एनआरसी. झारखंड में उन्होंने यही किया. मैं आसाम गया हूं, आसाम के गोपालपाड़ा में डिटेंशन सेंटर बन के तैयार है 3,000 लोगों के लिए. आपके जब महाराष्ट्र के देवेंद्र फडणवीस जो चीफ मिनिस्टर थे, ही हैज ऑलरेडी गिवन एफिडेविट दैट वी हैव मार्क द लैंड टू फॉर्म बिल्ड डिटेंशन सेंटर. कर्नाटका हाई कोर्ट में सरकार ने एफिडेविट दिया है कि यस वी आर गोइंग टू बिल्ड डिटेंशन सेंटर. सो हाउ मेनी लाइज. और आपको देखो, मैं मोदी जी मुझसे कहते हैं कि लोग मैं तुम मोदी जी और योगी जी का विरोध क्यों करते हो, तो मैं कहता हूँ कोई मैं विरोध नहीं करता हूँ. आई अपोज देयर आइडियोलॉजी विच सेपरेट इंसान को इंसान से बांटता है. दोज आइडियोलॉजी इज बेस्ड ऑन हेट एंड वायलेंस ओनली. सो
instead of talking about those kids, these 8 lakh kids are not only Muslims. So we have to think about, this is not about Hindu and Muslim. This is about our Hindustan and Samvidhan. Constitution ki baat hai. Hum sabko khada bolna padega. Hum sabko sochna padega ki why they so much hatred. Aapko bata dun, hamare IAP, Indian Academy of Pediatric aur IMA ke jo WhatsApp groups hain, usme aisi si baatein hoti hain ki yakeen nahi hota hai. Musalman ko sikhaya jata hai ki kisi gardan kaat do to usko jannat mil jayegi. अरे हमें कभी नहीं पता था. एक फेक फोटोज भेजेंगे, एक दाढ़ी वाला जो है टोपी पहने हुए गाय पे अपना हाँ कटी हुई गाय पे पैर रखे हुए. दे आर डॉक्टर्स, एमसीएस, न्यूरोलॉजिस्ट, कार्डियोलॉजिस्ट. द मोर आर यू बिकमिंग इंटेलिजेंट, द मोर करप्टेड यू आर बिकमिंग, इजंट इट? सो वी हैव टू थिंक अबाउट व्हाट इज द सॉल्यूशन, वेयर वी आर हेडिंग. हमारे बच्चे मर रहे हैं, हमारे बच्चे कुपोषित, हमारे बच्चे पढ़ नहीं पा रहे हैं, लोगों के पास रोजगार नहीं है. एंड वी आर टॉकिंग अबाउट व्हाई दिस इज सो इम्पोर्टेंट नाउ. 3 crore पॉपुलेशन वॉज देयर इन आसाम. आउट ऑफ 3 crore 19 lakh वर आउट फ्रॉम दैट एनआरसी लिस्ट एंड दे वर नॉट मुस्लिम्स, दे वर नॉट इमाइग्रेंट्स ऑल्सो. They were genuine Indians. They have only some spelling mistakes. जैसे मेरे ही है, मेरा पैन कार्ड में KAFIL है, कफील खान. मेरे आधार कार्ड पे KAFEEL खान है और मेरे वोटर आईडी पे कपिल खान लिख दिया गया. तो आप मुझे बाहर कर दोगे? तो ऐसे 19 लोग बाहर हुए हैं. द सेम इफ यू अप्लाई इन इंडिया एनआरसी, द होल ऑल ओवर इंडिया एनआरसी, इट विल कॉस्ट 56,000 crore एंड इट विल टेक 10 years, 2 lakh वर्कर्स एंड स्टिल आफ्टर दैट अराउंड दे हैव कैलकुलेट अराउंड 10 to 12 crore पीपल विल बी आउट फ्रॉम दैट लिस्ट. Maybe me and you not, but those people who are selling things on roadside पे जो होते हैं, आपकी झोपड़ बट्टी जितने हैं, आपके जो भिवानी चले जाइए या फिर आपके क्या कहते हैं वो जो चाल है आपकी यहाँ धारावी चाल है, जोगेश्वरी चाल है, आप कहीं भी चले जाइए, किसी भी सबसे बड़े कैपिटल में चले जाइए, जैसे कलकत्ता में आपके मजदूर पाड़ा है. People are living outside the country, that countryside, and they don't have lands. So those people will be separated. और सिर्फ ये ला के हमें ये बांट कर रहे हैं. अब आप ये सोचिए कि आज से 10 साल पहले, मैं नहीं समझ कहता हूँ कांग्रेस बहुत अच्छी है या बीजेपी बहुत खराब है, मैं कहता हूँ 10 साल पहले इतनी नफरत नहीं थी. साथ में बैठ के समय ही खाते थे हम लोग, होली खेलते थे जब तक कपड़े फट नहीं जाते थे. बचपन में मुझे याद है कि हम लोग गुजिया अपने बगल की भाभी से मांग मांग के ले जाते थे और एक हफ्ते तक टिफिन में जाती थी गुजिया. आज ये हो गया है कि लक्ष्मी जी की पूजा में, दुर्गा जी की पूजा में हम लोग नाचते हुए गाते हुए विसर्जन तक करने जाते थे. आज जाना चाहेंगे तो पकड़ लेंगे रास्ते में, अरे डॉक्टर कफील खान कहाँ तुम घूम रहे, 4 वो कलर्ड जो कहते हैं हमारा कलर है, भाई भगवा कलर या ऑरेंज कलर किसी का नहीं होता. कलर तो इज समथिंग नो. एक पिक्चर इमेजिन कीजिए, इफ यू सी एनी पिक्चर एंड देयर 20-30 कलर्स, इवन इफ ए स्मॉल कलर इज देयर, दैट कलर हैज मीनिंग, दैट कलर हैज हिज ओन एक्सप्लेनेशन, ओन प्लेस. सो Why we will, as a Bharat, जब हमारा भारत बना था, India was founded on the basis of pluralism, humanity, communal harmony, equality, that all we are destroying with this. एक भगवान हो चाहे अल्लाह कह लो, सबको नाक दी है, 2 कान दिया है, 2 आंख दी है, सिर्फ इसलिए कि वो पैदा हुआ मुसलमान हो गया, पैदा हुआ हिंदू हो गया. Religious is something personal. I believe in Allah, that's my personal choice. But I don't discriminate people on the basis of religion. मैं उस रात भी गया था तो मैं ये सोच के नहीं गया था कि ये मेरा गरीब का बच्चा है बचा लो, ये अमीर का बच्चा है बचा लो. बंद कर दूँ? नहीं, बता दीजिएगा. ओके ओके, सो आई एम फिनिशिंग इट, जस्ट रैपिंग इट. तो NPR इज अ फर्स्ट स्टेप फॉर NRC.
वी हैव टू, अब एनआरसी को तो हमारे होम मिनिस्टर कह रहे हैं अभी नहीं लाऊंगा नहीं लाऊंगा नहीं लाऊंगा, पर हमें एनपीआर पे ध्यान देना पड़ेगा. इफ यू हैव नॉट रेड द बुक, आई विल गिव यू द बुक ऑफ 2020 बुकलेट ऑफ एनपीआर, एंड इट सेज एनपीआर 2010 में भी हुआ था कांग्रेस के टाइम पे भी, बट दैट टाइम दे डिडंट आस्क योर पेरेंट्स डेट ऑफ बर्थ एंड डेट ऑफ प्लेस, बट नाउ दे आर आस्किंग दैट. सो दिस इज वी हैव टू अपोज एनपीआर ऑन द बिल big level, that should not come. Only two state, Kerala and West Bengal, has denied to do that, but rest all state are doing this. So I request you guys, speak up, please speak up from your heart. Whatever is happening in India, it's not about the religion, it's about unity, it's about people. We have to talk about the basic issues. We have to talk about how to develop our country. हम 3,000 रुपए मूर्ति के लिए खर्च कर देते हैं, हमारे पास 50,000 रुपए वार्मर के लिए नहीं होता है जहां बच्चे मर रहे हैं. You getting my point? बस तो इस हिंदुस्तान की खाक में अपनी खाक मिलाएंगे. न तुम्हारे बुलाने से आए थे, न तुम्हारे बुलाने से जाएंगे. जय हिंद, जय भारत.